अगली श्रृंखला में डॉक्टर पुष्पा गुप्ता का प्रातःकालीन नमस्कार। दोस्तों, आज हम एक बात कर रहे हैं। हम योगासन से हमारी शारीरिक क्रियाओं को मजबूत करते हैं, वहीं प्राणायाम भी हमारे लिए बहुत जरूरी है। प्राणायाम का मतलब है प्राणों को आयाम देना, अर्थात प्राणों की गति को सही रखना। हमारी बहुत सारी बीमारियां हमारे श्वास प्रक्रिया की गलत क्रियाओं से हो जाता है। प्राणायाम के द्वारा हम अपने पूरे जो अंदर के शरीर की शुद्धि कर सकते हैं। हमारी जो सूक्ष्म क्रिया है ये, इससे बहुत सारी हमारी बीमारियों की समाप्ति हो जाती है। तो आज इसी श्रृंखला में हम एक प्राणायाम की बात कर रहे हैं, भस्त्रिका प्राणायाम। दोस्तों, प्राणायाम के लिए सबसे पहले मैं आपको एक जो कुछ विशेष इसके लिए हैं सावधानी, कि प्राणायाम पॉल्यूशन में न करें, खुले में करें। और खुले में भी अगर वहां बहुत तेज हवा है या पॉल्यूशन है तो ध्यान रखें, क्योंकि अंदर कोई भी जो वायु है वो ऐसी नहीं जानी चाहिए जो आपको नुकसान करे। शुद्ध वायु का प्रवेश भीतर रखें। दूसरी बात यह है कि प्राणायाम में बैठने की स्थिति बहुत सही हो, आपकी रीढ़ एकदम सीधी हो। इसमें आप वज्रासन में बैठ सकते हैं, पद्मासन में बैठ सकते हैं, अर्ध पद्मासन में बैठ सकते हैं, जिसमें भी आपको सुविधा हो आप बिल्कुल सीधा बैठें, क्योंकि जो आपकी प्राण वायु है वो पूरे शरीर को प्रभावित करती है। साथ ही भोजन के 3-4 घंटे बाद ही प्राणायाम कर सकते हैं। अगर किसी को प्रातःकालीन समय नहीं मिल रहा है तो भी आप उसको भोजन के तुरंत बाद प्राणायाम नहीं करें। इस तरह से आप अगर अपनी दैनिक दिनचर्या में प्राणायामों को अपना लेंगे तो निश्चय मानिए आपकी जो पूरी शरीर की प्रक्रिया है शुद्ध होती है। इसी संदर्भ में जैसा मैं बता रही हूं कि भस्त्रिका प्राणायाम, ये देखिए भस्त्रिका प्राणायाम एक विशेष समय में किया जाता है। आप ध्यान रखें, ये गर्मी के मौसम में नहीं होता। ये जो सर्दी हमारी जब शुरू होती है तो भस्त्रिका प्राणायाम में करना होगा। भस्त्रिका से हमें पूरी जो शरीर है उसमें ऊष्मा मिलती है, और एक जैसे समय बदलता है तो शरीर के अंदर बहुत सारे विजातीय तत्व इकट्ठे हो जाते हैं, और कई तरह की हमारी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होती है तो वो बीमारियां जैसे जुकाम हो जाती है, कईयों को खांसी, अस्थमा शुरू हो जाता है। अगर आपने नियमित रूप से भस्त्रिका प्राणायाम को किया तो आपकी बहुत सारी बीमारियां नहीं होंगी, और आप जैसे आपकी आंखों के लिए बहुत अच्छा रहता है। आपके वायु विकार कहीं भी अगर है वो इससे नहीं होगा, और शरीर के अंदर जितने विजातीय तत्व होते हैं इसके द्वारा निकलते हैं। भस्त्रिका इसका नाम रखा है कि ये जो, जैसे आपने देखा इसकी जो आवाज है, अभी मैं करके बताऊंगी, जैसे एक सुनार की जो एक धौंकनी होती है उसकी आवाज निकलती है। जब वो एक सोने को साफ करता है तो उसकी आवाज निकलती है, वो आवाज आपके इससे निकलेगी। और इसमें सावधानी ये है कि आप जब इसको करें तो आप अपनी, क्योंकि इससे हमारी जो अपनी ईड़ा, सुषुम्ना, पिंगला सभी नाड़ियां हमारी प्रभावित होंगी। पूरी बॉडी में एक इस तरह का रिएक्शन होगा कि आप स्वस्थ रहने लगेंगे। तो देखिए, हम सबसे पहले इसमें जो आप पूरक करेंगे, पूरक का मतलब होता है श्वास को आप अंदर लेंगे। तो देखिए, आप इस तरह से आपने एक नासिका को बंद किया, श्वास को आप अंदर ले लेंगे। फिर मैं आपको बताती हूँ, उसी श्वास को अंदर लेके और उसको प्रेशर से धीरे धीरे करके निकालेंगे। आप कपालभाति और भस्त्रिका में अंतर समझ लीजिए। कपालभाति में श्वास लेके हम पेट से उसको धीरे धीरे नासिका से निकालते हैं, इसमें एक ही नासिका से प्रेशर से निकालते हैं, जिससे अंदर के बहुत सारी आपकी जो वायु विकार है वो नासिका के द्वारा बाहर आ जाएगा। देखिए इसको, इस प्रक्रिया को आप देखें। मैंने
नासिका से श्वास लिया, उसको लेने के बाद आपने पूरा उस श्वास को प्रेशर से निकालेंगे और फिर श्वास को दूसरी नासिका से बाहर निकालना है। आप इस चीज को ध्यान रखें। दूसरी नासिका से मैं आपको बताती हूँ, इसी क्रिया को देखिए। ये क्रिया इस तरह से आपको करनी है। ध्यान रहे, शुरू में आप 5 से शुरू करें, 10 करें, 20 तक ले जाएं। जब ये करेंगे तो आपकी आंखों की एकदम जो रोशनी है वो इससे बढ़ने लगेगी। आपको खुद अनुभव होने लगेगा कि आपका स्वस्थ शरीर बहुत अच्छे से प्राणवायु ले रहा है। दोस्तों, इसके लिए एक जो विशेष सावधानी है कि जिनको हार्ट में प्रॉब्लम है या शरीर में बहुत अधिक दुर्बलता है, वीकनेस है, या बीपी हाई है, बीपी का पेशेंट इसको नहीं करें, क्योंकि इससे आपके शरीर को एकदम ऊष्मा मिलेगी तो वो उनको हानिकारक हो सकता है। बाकी अगर आप स्वस्थ हैं और इसको शुरू कर देंगे तो आप निश्चय मानिए आपके शरीर में चमत्कारी प्रभाव होंगे। आपको खुद को लगेगा कि मैं मैक्सिमम जो आप ऑक्सीजन है वो ले पा रहे हैं और आप अपनी बॉडी को रखेंगे स्वस्थ, चुस्त और दुरुस्त। इसी श्रृंखला में आप अगली टिप्स में, योग में फिर हमें मिलें, फिर मुलाकात हो। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें।